गाइज हम लोग का डिस्क ब्रेक फिक्स हो चुका है एंड ये आपको समझ आएगा तभी एंड कितना पावरफुल वर्क कर रहा है तभी आपको समझ आएगा जब ये वाली वीडियो आप पूरा देखोगे। अगर आप इनकम्प्लीट देखते हो एंड कुछ गलत सलत कर देते हो देन मेरे को भाई प्लीज़ ब्लेम मत करना एंड वीडियो को डिसलाइक मत करना। पूरा वीडियो देखोगे तब आपको समझ में आएगा कि मैंने क्या क्या प्रोसेस किए हैं एंड वहीं आपको प्रोसेस करोगे तभी आपका डिस्क ब्रेक एकदम फिक्सली वर्क करेगा या फिर नाइसली वर्क करेगा। थोड़ा सा मैं इधर उधर से वर्ड निकाल देता हूँ बट लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। तो गाइस क्या आपकी भी डिस्क ब्रेक से कुछ इस टाइप का नॉइज आता है? मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। क्या आपकी भी डिस्क ब्रेक से ऐसा नॉइज आता होगा? मैं जानता हूँ बहुत सारे लोगों से आता होगा एंड उसीलिए आपने ये वाला वीडियो सर्च किया है। तो मैं आपको एक बात बता दूँ, आप एकदम करेक्ट वीडियो पे इस वाली वीडियो में हम आपको फिक्स करके दिखाएंगे। जो ये प्रॉब्लम है ना वो हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक तक में आता है। तो ये वीडियो आप पूरा ध्यान से देखना है। जो सेम प्रोसेस है वो आपको मैकेनिकल डिस्क ब्रेक्स में करना है। तो मैकेनिकल डिस्क ब्रेक का भी वीडियो मैंने बना रखा है लेकिन ये वाला वीडियो पहले देख लेना क्योंकि ये वीडियो मैं बहुत दिन बाद बनाया हूँ तो मेरे को छोटे छोटे टिप्स भी पता चले जो कि मैं आपको बता दूंगा। एंड जो ये वाली नॉइज़ है एंड जैसे ये नॉइज़ आता है ना तो हम लोग का ब्रेकिंग पावर भी खराब हो जाता है। जैसे हाइड्रोलिक से मैं अभी आपको दिखाता हूँ ब्रेक करके स्टॉप ही लगता ही नहीं अब मेरे से। इतना आवाज़ करता है ना, ये अभी बैठा नहीं होता, अभी इतनी सी उठ रहा है, जब मैं बैठा होता तो उठता भी नहीं है। तो आज की वीडियो में आपको यही दिखाएंगे कैसे फिक्स करते हैं अपने हाइड्रोलिक ब्रेक्स के टिप्स के जो वर्किंग प्रॉब्लम्स होते हैं एंड इसे पावरफुल कैसे बनाएं। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल एमटीवी राइडर अक्षर एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमारे यहाँ पे शिमानो के हाइड्रोलिक ब्रेक्स हैं। ये शिमानो का मेरा MT200 है एंड रियर वाला MT200 है। तो रियर वाले में अभी प्रॉब्लम नहीं आया है क्योंकि मैंने क्या किया था, इसका जो सस्पेंशन है हमारे बाइसिकल का इसमें हम लोग ऑयलिंग करते हैं। ऑयलिंग करने के बाद यहाँ नीचे एक छोटा सा होल होता है, ठीक। सो जैसे ही हम लोग ऑयलिंग करते हैं तो वो होल से एक बूंद ऑयल इसके ऊपर ड्रिप हो जाता है डिस्क ब्रेक के डिस्क प्लेट पे। सो उसके बाद से हम लोग का ये वाला प्रॉब्लम शुरू होता है एंड ब्रेकिंग भी काफ़ी ज़्यादा बेकार हो जाती है। एंड आप देख सकते हो यहाँ हाइड्रोलिक ब्रेक्स के डिस्क पैड्स ऐसे होते हैं। एंड अभी आपको बताऊंगा कैसे से एकदम फिक्स करते हैं क्योंकि ये वाला प्रॉब्लम सबके बाइसिकल में आता है क्योंकि सब में सस्पेंशन अधिकतर आता है एंड हम लोग ऑयलिंग करते हैं कि वाली मिस्टेक कर देते हैं एंड उसके बाद हम लोग काफ़ी सारा पैसा देते हैं बट ये ठीक नहीं होता है क्योंकि प्रॉपर टेक्निक्स नहीं जानते लोग। सो ये वाले वीडियो में आपको प्रॉपर टेक्निक्स में बताऊँगा कैसे इसे फिक्स करते हैं। एंड यहाँ आप देख सकते हो हाइड्रोलिक की ब्रेक है एंड आवाज़ भी कितना ज़्यादा आता है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज देखिए, जो बेसिकली दो प्रॉब्लम्स होते हैं हर एक डिस्क ब्रेक वाली बाइसिकल में। या तो पैड्स ख़राब हो जाते हैं। देखिए अगर आपके पास आप बहुत सालों से यूज़ कर रहे हो ये डिस्क ब्रेक वाली साइकिल एंड तब ना हो जाता है तब मैं आपको रेकमेंड करूँगा आप अपने पैड्स को चेंज करा लेना। खैर इससे पहले आप ये वाली भी ट्रिक आजमा लो क्योंकि मैं गारंटी नहीं दे सकता आपके पैड्स घिसे है कि नहीं। सो ऑब्वियसली मैं आपको बताऊँगा कि चीपेस्ट वे में कैसे इसे फिक्स करते हैं। तो सिंपली वी नीड दिस लेजेंडरी, बताने की ज़रूरत ही नहीं है, 5mm एलन की एंड इसे हम लोग को पूरी अच्छी तरीके से ओपन कर देना है। तो मैं इसे अभी कर देता हूँ। तो फिलहाल अभी हम लोग पहले अपना कैलिपर्स को निकालेंगे। आप एक ग्लव्स भी पहन सकते हो बट मैं अभी नहीं पहन रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अवेलेबल ही नहीं है। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट अपने पहले इसको खोलते हैं कैलिपर्स को। एंड एक बात याद रखिएगा कि ये वाला वीडियो आप पूरा देख लीजिए नहीं तो आपकी डिस्क ब्रेक बेंड भी हो सकते हैं क्योंकि जब हम लोग इसे वापस लगाते हैं कैलिपर्स को तो एक अलग से हम लोग को चीज़ करना पड़ता है। तो उसका भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ मैं इसे ओपन कर देता हूँ, ईजिली हो जाएगा। ये हमारे बोल्ट्स हैं एंड नीचे वाले भी मैं कर लेता हूँ। एंड आपको याद रखना है कि किस टाइप से वॉशर्स लगे थे। ये जो वॉशर्स आते हैं इसमें ये आपको याद रख लेना एंड सबको ध्यान से रखना है। मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये हमारे वॉशर्स आते हैं 2, इन दोनों को आपको एकदम ध्यान से रखना नहीं तो ये खो जाएंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो दूसरा वाले भी हमने ओपन कर दिया है एंड यहाँ पे हमारा कैलिपर निकल चुका है। अब अगर आपके पास मैकेनिकल डिस्क ब्रेक्स हैं तो आपको पता होना चाहिए कैसे उसे ओपन करना है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने बताया किस तरीके से मैकेनिकल ब्रेक्स को फिक्स करते हैं एंड ये वाला भी आप देख लो। अब इसमें वाले को ब्रेक पैड्स निकालने के लिए सिंपली यहाँ पे जो क्लिप हमने देखने के लिए मिल जाता है, आपको मैं क्लोजअप में अभी दिखाता हूँ। सो यहाँ देख सकते हो आप, यहाँ पे हम लोग को ऐसे क्लिप्स देखने के लिए मिल जाते हैं और इस क्लिप को हम लोग को ओपन करना है, उसके बाद ही हमारे पैड्स निकलेंगे। एंड आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आपके हाइड्रोलिक ब्रेक्स हैं तो एक बार भी आपको लीवर प्रेस नहीं करना जब हमारे डिस्क पैड से निकला हुआ हो। तो ये आपको एकदम ध्यान रखना, नहीं तो आप फिर जो यूज़ करते हैं उन्हें पता ही हो क्या होता है वो। तो अभी हम लोग डायरेक्टली से यहाँ से कुछ क्लैम्प टाइप से खोलेंगे। मैं अभी इसका मदद ले रहा हूँ प्लेयर्स का। इसे मैंने निकाल लिया
ये हमारा पिन कुछ इस टाइप का, आपको दिखाता हूँ। ये हमारा पिन कुछ इस टाइप का ये निकल गया है। एंड अब हम लोग निकालते हैं अपने डिस्क ब्रेक पैड्स को। सुपर इजी है, कुछ नहीं करना है, पीछे से एक लिटिल सा पंप देना है एंड बूम गाइज, हमारे हाथ में डिस्क ब्रेक पैड्स आ चुके हैं। एंड गाइज ये देखो, आप शाइन कर रहे हैं, दिख रहा होगा कितना ज़्यादा शाइन कर रहे हैं। ये रिफ्लेक्शन रहना नहीं चाहिए क्योंकि ये रेजिन पैड्स होते हैं। रेजिन पैड्स एंड मेटालिक पैड्स आते हैं बहुत सारे बाइसाइकिल में। मैं आपको रेकमेंड करूँगा आप रेजिन ही यूज़ करो। ये हमारे रेजिन पैड्स हैं, काफ़ी ज़्यादा वर्क करते हैं अच्छे से। तो अभी आपको बताते हैं हम लोग को ब्रेक पैड्स के साथ क्या करना है एंड अभी हम लोग को रोटर के साथ भी एक काम करना है, तो आपको बता दूंगा। एंड एक बात का ध्यान रखना, इस पोजीशन पे कभी भी ये टच, ये मतलब इसका लीवर प्रेस हो गया देन बूम गया आपका पूरा, यहाँ से पिस्टन्स पॉप आउट हो जाते हैं। तो अभी हम लोग इसे संभाल के रखते हैं अपने बाइसाइकिल को, उसके बाद चलते हैं, आपको बताते हैं क्या करना है हमें इस डिस्क ब्रेक पैड्स के साथ। हम लोग को सेफली अपने बाइसाइकिल को रख देना है। एंड भाई अब मैं आपको बता रहा हूँ, आप एकदम इसे अच्छे जगह पे करना, सीक्रेट प्लेस पे करना, ताकि कोई बाई मिस्टेक भी लीवर को टच ना कर पाए। सो अभी हम लोग जाते हैं, ब्रेक पैड्स लेके चलते हैं एंड उसका आपको बताते हैं क्या करना है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे 2 ब्रेक पैड्स हैं। दीज आर BO1S रेजिन पैड्स ऑफ शिमानो। हम लोग को सिंपली क्या करना है, इससे पहले फर्स्ट वाटर से हम लोग को इसे अच्छे से वॉश कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अभी इसे वॉश कर रहा हूँ। एंड वॉश करने के बाद अब हमें क्या करना है, सोप लेना है, इसे हैंड वॉश। तो हैंड वॉश को हम लोग को पहले इस पर एक बार पंप कर देना है, उसके बाद हैंड वॉश को मैं साइड रख देता हूँ। एंड अब हम लोग को इसे दोनों ब्रेक पैड्स को एक के ऊपर एक रख के रब करना है। एंड अब आप मैजिक देखना है, यहाँ पे इतने सारे डर्ट्स निकलेंगे। मैं आपको नीचे जूम और जूम इन कर दूँगा, आप देख लेना कितने सारे डर्ट्स निकलेंगे। फिंगर पे देख सकते हो, अभी नीचे भी गिर रहा है, आप देख सकते हो। सो इतने सारे डर्ट्स निकल रहे हैं, ये फर्स्ट प्रोसेस है। एंड इसके बाद सेकेंड टाइम भी हम लोग को ब्रेक पैड्स को इसी तरीके से सोप से क्लीन करना है या फिर हैंड वॉश से क्लीन करना है। एंड अभी मैं आपको दूसरी बार इसे क्लीन करते हुए दिखाता हूँ। अभी हम लोग इसे वाटर से वॉश कर लेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब हम लोग इसे सेकेंड बार भी कर देते हैं एंड यहाँ पे हमारा सेकेंड टाइम भी हो रहा है। अभी आप देख सकते हो, हम लोग को फिर से वहीं सेम प्रोसेस को कंटिन्यू करना है। फिर से हम लोग को एक के ऊपर एक रख के रब करते जाना है, करते ही जाना है। एंड जब तक आपके जो आपको लगता है कि जितने भी रब सरफेस थे वो सब हट नहीं गए, तब तक आपको रब करना है। एंड उसके बाद आपको एक फ़ाइनल चेक करना है कि आपका सही से मतलब जो शाइनी सरफेस था वो हटा है कि नहीं। एंड गाइज अब आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो कोई भी अच्छे क्वालिटी का डिटर्जेंट एंड उससे आप अपने पूरे ब्रेक पैड्स को कवर कर लो। एंड यहाँ पे डैप करके हम लोग को इसे अच्छी तरीके से रब करना है फिंगर से, जैसा कि मैं अभी ये कर दे रहा हूँ। एंड इसके बाद हम लोग को इसे वॉश करते हुए वहीं सेम प्रोसेस रबिंग वाला कर लेना है, तो उसे हम लोग जल्दी से कर देते हैं। यहाँ पे मैंने गलती से टैप खुला छोड़ दिया है, तो टैप को मैं बंद कर देता हूँ, क्योंकि जानते हो ना गाइस, सेव वाटर सेव प्लैनेट। यहाँ मैंने टैप को बंद कर दिया एंड अभी इससे हम लोग रबिंग कंटिन्यू करते हैं। एंड लॉट्स ऑफ रबिंग के बाद अभी भी आप देख सकते हो डर्ट्स निकलेंगे। डर्ट्स निकलने के बाद हम लोग को बर्न करना है अपने पैड्स को। तो चलिए आपको अगले स्टेप पे डायरेक्ट लेके चलते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपने ब्रेक पैड्स को लेते आया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो डिटर्जेंट के कुछ रेसिड्यू बचे हैं, तो उससे भी हम लोग को फट से क्लीन कर लेना है। एंड क्लीन करने के बाद हम लोग को कंटिन्यू करना है अपने प्रोसेस को, जो कि मैं अभी आपको बताऊँगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अभी अपने स्टोव के ऊपर हूँ। एंड यहाँ पे थोड़ा सा वो करना, इग्नोर करना, हमारा स्टोव थोड़ा सा गंदा है, पुराने ज़माने का है। तो अभी हम लोग अपने स्टोव को ब्रेक पैड्स को हीट कर रहे हैं काफ़ी अच्छे तरीके से स्टोव की मदद से। एंड इसको तब तक हीट करें जब तक से आपको स्मॉल सिल्वर कलर के पार्टिकल्स निकलते हुए ना दिख जाए अपने ब्रेक्स पे। एंड आई डोंट नो वो क्या है, बट जैसे ही वो निकलते हैं उसके बाद जो हमारा नॉइज़ वाला प्रॉब्लम होता है वो फिक्स हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, ऐसा वाला आ जाता है। तब तक आपको हीट करना है। एंड हीट करने के बाद आप देख सकते हो, और मैंने जब हीट किया तब इतने सारे निकल आए। एंड उसको अब हम लोग को एक क्लॉथ की मदद से क्लीन कर लेना है। एंड उसके बाद अपने ब्रेक पैड्स को जो अगला स्टेप है वो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। सो गाइज़ ये हमारा लास्ट प्रोसेस में से एक है, जो कि हम लोग को 220 ग्रेड का सैंड पेपर लेना है। ये थोड़ा सा डस्टी है क्योंकि मैंने एक अंकल से लिया है, वो वॉल का काम कर रहे थे तभी मैंने ले लिया था। सो इसे हम लोग को इसके ऊपर डिस्क ब्रेक पैड्स को काफ़ी अच्छे तरीके से रब करना है, जैसा कि आप देख सकते हो। इससे होगा क्या कि थोड़ा सा रफनेस आ जाएगा डिस्क ब्रेक पैड्स में, जिसके कारण ग्रिप काफ़ी अच्छा ज़्यादा बनेगा रोटर्स का ब्रेक पैड्स के ऊपर। तो हम लोग पहले इसे अच्छी तरीके से घिस लेते हैं। एंड इसके बाद हम लोग को क्या करना है, इसे
डिस्क ब्रेक पैड्स को एक और बार फिर से वॉश कर लेना है, जिसके कारण हम लोग का सही हो जाए। तो अभी हम लोग यहाँ पे डिस्क ब्रेक पैड्स को वॉश करेंगे लास्ट टाइम, एंड उसके बाद एक क्लीन क्लॉथ से इसे अच्छी तरीके से क्लियर कर लेंगे। सो गाइज अभी हम लोग अपने बाइसिकल के वापस पास में आ चुके हैं, एंड अभी हम लोग को क्या करना है, अपने बाइसिकल को फ्लिप कर लेना है। यहाँ पे पहले मैं कैलिपर्स को एडजस्ट कर ले रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाए जब कैलिपर एडजस्ट नहीं रहता है। एंड ब्रेक यहाँ पे प्रेस नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे मैंने गलती से प्रेस करने वाला था, लेकिन बच गया फॉर्चुनेटली। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने रख दिया, कुछ अजीब तरीके से रखता हूँ। एंड व्हील भी आप देख सकते हो कितना फ्रीली रोटेट करता है, एंड ये काफ़ी अच्छा चीज़ होता है। बट ब्रेक्स लगने के बाद कभी कभी डिसअलाइन हो जाता है, तो अलाइनमेंट भी आपको सही से करना पड़ेगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो व्हील कितना देर तक रोटेट कर रहा है। अब हम लोग को क्या करना है, एक क्लीन क्लॉथ लेना है, जिससे हम लोग का मैं नॉर्मल तरीके से पहले क्लीन कर लूँ। तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहले वाटर थोड़ा सा स्प्रे करना पड़ेगा डिस्क रोटर के ऊपर, सो डैट जो कंटामिनेंट्स या फिर जो डर्ट पार्टिकल है वो अच्छी तरीके से वार्म अप हो जाए। कहते हैं ना, वार्म अप करना पड़ता है। सो वार्म अप हो जाते हैं, एंड फर्स्ट राउंड में हम लोग का वाटर के थ्रू जितना कंटामिनेंट निकलते हैं वो निकाल देता हूँ। तो चलिए हम लोग इसे पहले क्लीन क्लॉथ से निकाल लेते हैं फटाफट से। एंड यहाँ पे हम रोल करके पूरे अच्छे तरीके से इसका निकालेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो डर्ट्स कितने ज़्यादा लगे। तो यहाँ पे क्लीनिंग करने के बाद हम लोग को चाहिए एक स्पॉन्ज, जिसके अंदर पहले से हमने सोप लगा के रखा है, हैंड वॉश लगा के रखा है। तो यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा डैपिंग करना है, डैट इज़ पम्प, धीरे धीरे प्रेस करना है। उसके बाद आप देख सकते हो ऐसे हम लोग को अच्छी तरीके से पहले वो कर देना है, सोप के साथ मिक्स होकर सारे डर्ट्स ईजिली निकल जाए। आपको हब पे नहीं डालना है, क्योंकि हब में डालने पे थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, बट थोड़ा सा जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोग इसे जल्दी से कर लेते हैं, एंड इसके बाद हम लोग को अपने क्लॉथ का यूज़ करना है क्लीन करने के लिए। तो चलिए हम लोग इसकी क्लीनिंग की प्रोसेस शुरू करते हैं। सो गाइस बिफोर यूजिंग द क्लॉथ हम लोग को एक बात का ध्यान रखना है, डायरेक्टली सोपी वाटर पे नहीं, उसके ऊपर हम लोग को एक बार वाटर को फिर से स्प्रे करना है, ताकि सोपी वाटर थोड़ा निकल जाए। तो निकलने के बाद अभी आप देख सकते हो अब हम लोग को इससे एक क्लॉथ की मदद से क्लीन कर लेना है। एंड ऑलवेज यूज़ द क्लीनेस्ट साइड ऑफ द क्लॉथ। ये जो लास्ट वाला रोटर क्लीनिंग प्रोसेस है, अभी आप देख सकते हो ये वाला डर्ट वाला क्लॉथ नहीं यूज़ करना है, एक क्लीन साइड यूज़ करना है। तो इससे हम लोग क्लीनिंग शुरू करते हैं। यहाँ पूरी अच्छी तरीके से क्लीन करने के बाद हम लोग को अपने कैलिपर को वापस इंस्टॉल करना है। तो गाइज अब यहाँ पे हम लोग फाइनल रबिंग का प्रोसेस करेंगे विथ यूजिंग वाटर। अभी मैंने इस पर वाटर थोड़ा सा स्प्रे डाउन कर दिया है, एंड अब हम लोग को क्लीन करना है अपने इस रोटर को वाइल यूजिंग अ सैंड पेपर। सैंड पेपर यूज़ करते वक्त हम लोग को इसे क्लीन करना है, सो डैट थोड़ा सा रफनेस आ जाए एंड ग्रिप काफ़ी अच्छा बने ब्रेक पैड्स एंड रोटर के बीच में। ये आप तभी करना जब आपके पास कोई पुराना एकदम पुराना रोटर हो। ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, बट येस स्लाइटली अमाउंट में इफेक्टिव है। एंड आई वुड नॉट रिकमेंड कि आप अपने न्यू रोटर पे ये सब करो, बट स्टिल यू कैन ट्राई इट। बट मैं आपको गारंटी नहीं दे पाऊँगा कि ये 100% आपके लिए वर्क करेगा कि नहीं, बट मेरे जो जितने बाइसिकल है उस सब में वर्क करता है। सो यहाँ मैं अच्छे से रब कर दे रहा हूँ लेफ़्ट राइट करके। सो यहाँ पे मैं पूरे प्रोसेस को फास्ट फॉरवर्ड मैंने कर दिया है, एंड आप देख सकते हो अच्छी तरीके से उसे करने के बाद हम लोग को इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना है। एंड अब आप देख सकते हो एक बूंद भी ऑयल नहीं निकल रहा है। एंड अब हम लोग को इंस्टॉल करना है अपने कैलिपर में डिस्क ब्रेक पैड्स को वापस। सो इंस्टॉल करने के लिए हम लोग को सिंपली, आपको दिख रहा होगा ये पिस्टन्स हैं, इसीलिए मैं बोल रहा था आपको लीवर प्रेस नहीं करना चाहिए। तो ये पिस्टन मेरे पॉप आउट नहीं हुआ, मैं बस आपको गाइड कर रहा हूँ कि पिस्टन्स क्या होते हैं, वो आपको बता देता हूँ। सो अब लिए हम लोग को क्लिप्स को अच्छी तरीके से लगा देना, जैसे हमारे डिस्क ब्रेक पैड्स में लगते हैं। सबके डिस्क ब्रेक पैड्स में ऐसा नहीं होता है, कुछ कुछ अलग अलग होता है, बट अभी हम लोग इसे लगा देते हैं अच्छी तरीके से। सिंपली हम लोग को इसे करना है, यूं से रखना है एंड पंप कर देना है अंदर की ओर, एक बार पुश कर देंगे तो ऑटोमेटिक हमारे डिस्क ब्रेक पैड्स लग जाते हैं। अभी हमारे यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्लेस हो गया था, तो वापस हम लोग इसे फट से लगा देते हैं। एंड यहाँ हमारा ये डिस्क ब्रेक पैड्स लग गए हैं। एंड अब हम लोग को यहाँ पे वापस अपने क्लिप्स को लगा देना है। सो यहाँ पे हम लोग ने अपने क्लिप्स को वापस लगा दिए, जिसके कारण होता कि हमारे ब्रेक पैड्स बाय मिस्टेक भी कभी लेफ़्ट या राइट नहीं जाते हैं। सो ये काफ़ी अच्छा बात होता है, शिमानो के ब्रेक्स मैंने को देखने के लिए मिल जाता है। अब हम लोग वापस इंस्टॉल करने वाले हैं अपने कैलिपर को। तो कैलिपर को इंस्टॉल करते वक्त आप लोग को ये याद रखना है कि किस टाइप से आप अपने वॉशर्स को लगाते हो। तो वॉशर को लगाने वाला आपको, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था, आपको याद रखना है किस टाइप से अपने वॉशर्स निकालें।
तो उसे मैं अभी फट से इंस्टॉल कर देता हूँ। एंड कैलिपर इंस्टॉल करना कोई बड़ा डील नहीं है, बस उसे अलाइनमेंट के साथ इंस्टॉल करना है, ये आपको बता देता हूँ पहले। सो यहाँ पे मैं अपने कैलिपर्स के वॉशर को ढंग से टाइट कर रहा था। एंड अब आपको बताते हैं इसे अलाइन कैसे करना है। तो यहाँ आप देख सकते हो फ्रीली रोटेट कर रहा है। अभी मैंने वॉशर्स को अच्छी तरीके से टाइट नहीं किया। अब मैंने ब्रेक को प्रेस कर लिया पैर के मदद से। एंड अब हम लोग को टाइट करना है अपने कैलिपर के नट्स को। एंड आपको 2-3 बार प्रेस कर लेना है ताकि अलाइनमेंट एकदम परफेक्ट हो जाए। एंड अब हम लोग नट को टाइट करेंगे, काफ़ी फर्मली टाइट करना, सो दैट कभी भी आपका कैलिपर टूट ना जाए, क्योंकि जब भी लूज़ होता है तो हम लोग का कैलिपर ब्रेक होता है। मेरे खुद 2-3 बार कैलिपर ब्रेक हो चुके हैं। सो यहाँ पे मैंने अपने कैलिपर को एडजस्ट कर देता हूँ जल्दी से, सो दैट कोई बड़ा प्रॉब्लम ना हो। एंड काफ़ी फर्मली मैंने टाइट किया, आप देख सकते हो ब्रेक भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। अभी आपको हम कुछ स्टॉपीज़ एंड कुछ बाइक्स चेक्स करके दिखाएंगे, तो आप देख लेना। अगर आपके हाइड्रोलिक ब्रेक्स है तो आपको इससे थोड़ा लीवर को थोड़ा देर तक पहले ऐसे पंप कर लेना है। शायद मेरे में ब्लीडिंग कम हो गई है, इसलिए शायद ऐसा होता है। शायद आप देख सकते हो अब हमारा ब्रेकिंग लगना शुरू हो चुका है। अभी मैंने वाटर थोड़ा सा स्प्रे किया, उसके बाद से ब्रेकिंग अभी सही हो गया है। वाटर क्विक के लिए आप कर देना, वाटर कोई नहीं। गाइस रियली ये वाला ब्रेकअप काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ स्टॉपी करके, एंड बहुत सारी चीज़ें रोलिंग स्टॉपी भी करके दिखा दूंगा। तो वीडियो को याद से लाइक कर दीजिएगा। एंड अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो हेल्पफुल लगाओ, हेल्पफुल तो काफ़ी ज़्यादा मैंने बनाया है, बट स्टिल आई डोंट नो कि बहुत सारे लोग डिसलाइक करते हैं, तो प्लीज़ हिट दैट लाइक बटन। एंड अभी आपको स्टॉपी करके दिखाते हैं। गाइस आप देख सकते हो अभी मैं हेलमेट नहीं पहन रहा हूँ, उसके लिए सॉरी, बट आप देख सकते हो रोलिंग स्टॉपी लग रहा है ना, आवाज़ भी बिल्कुल नहीं आ रहा। आप देख सकते हो सुपर गाइस, आवाज़ तो बिल्कुल आ ही नहीं रहा। आप देख सकते हो मुझे थोड़ा सा आवाज़ आता ही है, वो तो सब में आता है। खैर जो जैसा धूम आवाज़ था वैसा नहीं आ रहा है। अभी आपको और करके दिखाता हूँ थोड़ा सा। तो गाइस दिस वाज इन द वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को लाइक करेगा, चैनल को आप सब्सक्राइब करेगा एंड वीडियो को लाइक करेगा। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।